हेलो दोस्तों, यहाँ आप देखिए ये हमारे पास कॉर्डलेस डोरबेल रिपेयर होने के लिए आई है। और इसमें जो प्रॉब्लम है पहले वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले इसको हम पावर से कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर इसको पावर से कनेक्ट कर लिया है मैंने, और इसका जो इंडिकेटर है ये ऑन हो गया है। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इसका रिमोट कंट्रोलर ऑन करने पर इसमें काफ़ी स्लो साउंड आ रहा है। आप सुनिए यहाँ पर। तो ये जो डोरबेल है ये ठीक से वर्क नहीं कर रही है। इसका जो साउंड है वो प्रॉपर यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो इसे हम कैसे रिपेयर करेंगे आज मैं आपको यही बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले इसको पावर से डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, और इसको मैंने ओपन कर लिया है। तो यहाँ से इसका जो बैक कवर है ये हम निकाल लेते हैं पहले। देखिए आप। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो सर्किट है वो कुछ इस टाइप से दिया हुआ है। आप देखिए इसमें एक ट्रांसफार्मर लगा है, और यहाँ पर एक इसमें ये इस टाइप का सर्किट लगा हुआ है। तो इसको ओपन कर लेते हैं हम पहले पूरा। तो सबसे पहले इसका जो स्पीकर है, स्पीकर हम चेक करेंगे। स्पीकर तो ख़राब नहीं है। तो आप देखिए, तो यहाँ पर स्पीकर की जो रीडिंग है वो तो ठीक आ रही है, बट फिर भी जो स्पीकर है उस पर मुझे डाउट हो रहा है। और यहाँ पर कोई डायोड वगैरह तो ख़राब नहीं है, ये भी हम चेक कर लेते हैं पहले। आप देखिए यहाँ। तो डायोड भी ठीक है यहाँ पर। अब इसका जो स्पीकर है, स्पीकर को हम चेंज करके देख लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि कभी कभी जो स्पीकर है उसके वजह से भी इस टाइप की प्रॉब्लम आती है। आप देखिए इसके जो स्पीकर के कनेक्शंस हैं, पहले इनको डिशोल्डिंग कर लेना है यहाँ से। देखिए आप, ये स्पीकर के कनेक्शन हमने डिशोल्ड कर लिए हैं। अब इसका जो स्पीकर है ये हम चेंज करके देखेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर मेरे पास 0.5 वॉट और 8 ओम का स्पीकर है। ये जो स्पीकर है जो हमारे टेलीफोन के डब्बे होते हैं, ये मैंने उसमें से निकाला हुआ है। और ये शायद आपको लोकल मार्केट में भी मिल सकता है इस टाइप का जो स्पीकर है। और यदि इस टाइप का मिल जाए तो फिर और अच्छी बात है। तो चलिए अब इसके जो कनेक्शंस हैं ये कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो स्पीकर है मुझे इसका ही डाउट हो रहा है। तो इसको हम रिप्लेस करके देख लेते हैं। यदि साउंड तेज़ आने लगता है तो उस कंडीशन में फिर इसमें जो फॉल्ट है वो स्पीकर का ही होगा। तो आप देखिए जो स्पीकर के कनेक्शंस हैं ये मैंने कर लिए हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर स्पीकर के हमने कनेक्शन कर लिए हैं, और इसकी जो रीडिंग थी, रीडिंग हमें ठीक दिखा रहा था, बट इस पर मुझे डाउट है इस स्पीकर पर। चलिए अब इसका जो साउंड टेस्ट है वो कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको पावर से कनेक्ट कर लेता हूँ पहले। तो देखिए इंडिकेटर यहाँ पर जल चुका है। अब चलिए इसका जो रिमोट है इससे ऑन करके देख लेते हैं। अब यहाँ आप सुनिए जो साउंड है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है, यानी कि ये जो कॉर्डलेस डोरबेल है इसमें जो फॉल्ट है वो इस स्पीकर का है। तो चलिए पहले इस स्पीकर को ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं कि ये जो स्पीकर है ये रिपेयर होने लायक है या नहीं। तो इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ आराम से। तो देखिए स्पीकर को निकालते वक्त इसका जो मैग्नेट है ये भी निकल गया है, और अब इसका जो प्लास्टिक है ये हम निकाल लेते हैं आराम से। तो आप देखिए यहाँ पर जो स्पीकर है वो कुछ इस टाइप का है, और यहाँ पर जो स्पीकर की कॉइल है ये कॉइल यहाँ से हट गई है। आप देखिए, तो ये आप देखिए यहाँ पर, और बाकी इसका जो मैग्नेट है ये एकदम ओके है। तो अब हमें करना क्या है, इसकी ये जो कॉइल है पहले कॉइल को फिक्स कर लेते हैं, इसके बाद ये मैग्नेट को फिक्स करके इसकी टेस्टिंग करके देखेंगे। क्योंकि इस टाइप के जो स्पीकर्स हैं लोकल मार्केट में ये नहीं मिल पाते, क्योंकि ये सब जो आइटम है ये चाइना बेस्ड आइटम होता है, इसलिए ये लोकल मार्केट में नहीं मिलते। इसको रिपेयर करके देख लेते हैं, यदि ये वर्क करता है तो इसको रिपेयर करके हम इसमें वापस लगा देंगे। और यदि ये रिपेयर नहीं हो पाया तो फिर हम इसमें ये वाला स्पीकर यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे। तो वीडियो में आप बने रहिए। तो पहले हम थोड़ी इंस्टेंट ग्लू ले लेते हैं थोड़ी सी, ताकि जो कॉइल है उस कॉइल को हम फिक्स कर सकें। दोस्तों यहाँ पर इसमें जो लो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है वो ये जो कॉइल है ये कॉइल डिस्टर्ब होने की वजह से इस टाइप का फॉल्ट आ रहा है इस स्पीकर में। और अधिकतर जो स्पीकर होते हैं
इनमें इस टाइप की प्रॉब्लम ही आती है। और इसकी जो कॉइल है, कॉइल तो एकदम ठीक है, यहाँ पर कॉइल कहीं से शॉर्ट नहीं है। यदि कॉइल शॉर्ट होती तो फिर ये जो स्पीकर है ये वर्क नहीं करता। तो यहाँ देखिए आप, ये थोड़ी फिक्स कर दी है मैंने। और इस पर अब हमें क्या करना है, जो इंस्टेंट ग्लू है, इंस्टेंट ग्लू लगाना है हमें। चलिए ये लगाते हैं हम। और हमें खाली ये जो इसका पर्दा है इस पर ही लगानी है, पूरी कॉइल पर नहीं लगाना है, वरना जो कॉइल है, कॉइल भी ख़राब हो सकती है। चलिए मैं लगा देता हूँ यहाँ पर, देखिए आप। थोड़ी सी अंदर भी लगा देते हैं ताकि दोनों साइड से ये ठीक से फिक्स हो सके। तो जो कॉइल है इस पर इंस्टेंट ग्लू लगा दिया है मैंने काफ़ी बढ़िया तरीके से। तो इसको पहले सूख जाने देते हैं, सूखने तक का वेट कर लेते हैं। तो आप वीडियो में बने रहिए। A few moments later. तो यहाँ पर दोस्तों ये जो स्पीकर है इसको मैंने धूप में सुखा लिया है। और अब इसकी जो कॉइल है ये काफ़ी फिक्स हो गई है। आप देखिए ये बिल्कुल भी नहीं निकल रही है। तो ये जो कॉइल है, इस कॉइल के निकलने की वजह से ही ये जो स्पीकर है ये ठीक से वर्क नहीं कर रहा था। और चलिए अब इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट हम यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। बट उससे पहले दोस्तों यहाँ पर ये जो मैग्नेट है इसे थोड़ा क्लीन करना होगा, क्योंकि अंदर इसमें थोड़ी डस्ट मुझे दिख रही है। तो चलिए ये हम कर देते हैं क्लीन, क्योंकि यहाँ पर जो कॉइल है एकदम फ्रीली इसमें चलनी चाहिए अंदर, तभी जो स्पीकर है वो वर्क कर पाता है। और ये जो स्पीकर है ये आपको किसी भी टॉय कार में मिल जाएगा, जो बच्चों की टॉय कार होती हैं उसमें भी ये जो स्पीकर है ये आसानी से मिल जाता है। अब जो स्पीकर का मैग्नेट है ये एकदम फिक्स्ड हो गया है। और यहाँ पर इसका जो पर्दा है ये काफ़ी अच्छे से मूव कर रहा है। ये आप देखिए, इस टाइप से ही जो कॉइल है ये फ्रीली यहाँ पर चलनी चाहिए। यदि ये कहीं से टकराती है या फंसती है तो जो स्पीकर का साउंड है वो यहाँ पर प्रॉपर नहीं आ पाता। तो चलिए पहले इसी कंडीशन में इसको ऑन करके देख लेते हैं, फिर यहाँ पर हम इंस्टेंट ग्लू लगाएंगे ताकि ये ठीक से फिक्स हो सके। तो चलिए मैं यहाँ पर इसको फिर से सोल्डरिंग करके देख लेता हूँ। तो ये वाला जो स्पीकर है इसको डिसोल्ड कर लेते हैं पहले। तो इसको डिसोल्ड कर लिया है, इसको साइड में रखते हैं। और अब इस वाले स्पीकर के वायर डबल से सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो वायर थे वो मैंने लगा दिए हैं। चलिए अब इसको पावर से कनेक्ट करते हैं फिर से। तो यहाँ पर देखिए लाइट ऑन हो गई है। चलिए अब इसका जो रिमोट कंट्रोलर है इसकी बटन दबा के देखते हैं। तो देखिए अब जो साउंड है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है। बट यहाँ पर इसका जो मैग्नेट है इसको ठीक से सेट करना होगा हमें, ताकि इसका जो साउंड है वो प्रॉपर आ सके। और अब यहाँ पर दोस्तों इसका जो स्पीकर है इस पर इंस्टेंट ग्लू लगा देना है हमें, ताकि ये ठीक से फिक्स हो सके। और अब इसका जो मैग्नेट है ये लगा देते हैं हम, इसको थोड़ा सूखने देते हैं। तो चलिए दोस्तों पहले इसकी जो फिटिंग है ये हम कर देते हैं। जो स्पीकर था वो हमने ठीक कर दिया है, और इसके बाद फिर हम इसकी टेस्टिंग करेंगे ठीक से। तो ये आप देखिए दोस्तों, और इसका जो बैक कवर है ये भी लगा देते हैं हम। तो दोस्तों यहाँ पर इसकी जो फिटिंग थी ये हमने कर दी है। चलिए अब एक बार और इसकी जो टेस्टिंग है वो कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर मैं इसको ऑन कर लेता हूँ पहले। तो देखिए आप ऑन हो गई है। अब चलिए इसका जो रिमोट कंट्रोलर है इसको दबा के देखते हैं। तो देखिए अब इसका जो साउंड है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है। पहले काफ़ी स्लो साउंड इस डोरबेल में आ रहा था, बट अब
ठीक आ रहा है। आप सुनिए यहाँ पर। तो इस तरह से हमने ये जो कॉर्डलेस डोरबेल थी इसको रिपेयर कर लिया है। यदि आपके डोरबेल में भी जो साउंड है काफ़ी लो आए तो सबसे पहले आपको जो स्पीकर है स्पीकर को चेक करना है। यदि स्पीकर में कहीं कॉइल डिस्टर्ब है तो उसको आपको ठीक करके दोबारा से फिट कर देना है, और या फिर हो सके तो जो स्पीकर है उसको आपको रिप्लेस ही कर देना है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।